Hi guys, this is TK back with another video. So guys, welcome back to my channel and do subscribe और 6000 सब्सक्राइबर हमारे होने वाले, तो फटाफट सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। So guys, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मैं जो न्यू लाइट लाया हूँ मेरे बाइक में लगाने के लिए, जो 12 LED फॉग लाइट है, बहुत ही बेस्ट लाइट है। तो आज हम उसे लगाने वाले हैं। तो गाइस, लगाने के पहले सबसे पहले आप लोग अनबॉक्सिंग देख लोगे लाइट कौन सी है और किस तरह से उसमें क्या क्या सब मिलता है। ओके सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यही पैकेज है और ये स्टोर से खरीदी हुई लाइट है, इसीलिए इसका पैकेज इतना खास नहीं है। जैसी लाइट है वही है, सेम है, बस मेरे अंकल ने इस पर सेलो टेप लगाए थे तो वो मैं यहाँ पे निकाल दूँ सबसे पहले। सो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बॉक्स दोनों इंडिविजुअली अलग कर दिया हूँ मैंने। सो कुछ इस तरह से ये लाइट दिखती है, जैसा कि आप लोग पढ़ सकते हैं LED वॉक लाइट इस पर लिखा हुआ है। और साथ ही साथ ये मेड इन चाइना है। और इसमें मैं आप लोगों को और चीज़ें बता दूँ तो ये 12 वोल्ट टू 24 वोल्ट तक है और ये स्पॉट लाइट है। सबसे पहले आप लोगों को इसमें मिल जाता है पैकेट में कुछ इस तरह से माउंट। तो ये पूरा मेटल के माउंट है और साथ में अंदर नट्स है। सो ये आप लोग देख सकते हैं ये मेटल का माउंट है एंड इसे मैं साइड में रख देता हूँ। और ये एक बोल्ट आता है, उसके साथ एक नट आता है, नट बोल्ट आता है, इससे आप लोगों को इसमें लगाना पड़ता है। ये मेन है, इसके बिना लाइट नहीं लगेगी। और ये जो माउंट आता है ये लाइट में इसमें फिक्स होता है, ये दोनों जगह इसमें डालने के बाद। तो ये मैं साइड में रख देता हूँ। हमारी लाइट हम बताएंगे आप लोगों को। सो ये कुछ लाइट है, इसमें पूरी मेटल बॉडी है, प्लास्टिक कुछ भी नहीं है इसमें, पूरा मेटल बॉडी है साथ में। और ये सामने आप लोग देख सकते हैं 12 LED है, 6 इधर है, 6 इधर है। सो ये 12 LED लाइट आप लोग को अमेज़ॉन पे भी मिल जाएगी, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, आप लोग जाके चेकआउट कर लेना। यहाँ पे कुछ 1350 रुपीज़ की डिलीवरी चार्जेस इसका अलग है, सो इसलिए मैंने 1400 बोला। सो ये वायर है, इसको कनेक्ट करना रहता है डायरेक्ट बैटरी से। और स्विच बटन भी लगाऊंगा मैं, बिकॉज मेरी बैटरी ने तो बहुत ज़्यादा ही ख़त्म होते जाएगी। सो ये लाइट मंगाने का रीज़न ये, जैसा कि आप लोगों को पता है मैं राइड पे जाने वाला हूँ तो बहुत काम आएगी एंड राइड्स तो अभी होती ही रहेगी, तो इसलिए पूरी तैयारी के साथ जाना ही बेटर रहेगा, भले ही थोड़ा दिन लेट हो जाए चलेगा। सो यही थी हमारी लाइट, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, कोई इंटरेस्टेड है तो जाके वहाँ से ले सकता है। और जहाँ तक बात है इसे लगाने की, तो इसके बाद मैं आप लोगों को लगाने का प्रोसेस भी बताता हूँ। तो चलो शॉप पर जाते हैं, लगाते हैं। ओके सो गाइस, फाइनली हमारी लाइट जो है लग चुकी है एंड मैं यहाँ पे अंधेरी जगह पे आया हूँ जहाँ पे आप लोगों को अच्छे से बता सकूँ कि लाइट कितना पावर है और कितनी दूर तक का लाइट हमें विजिबिलिटी प्रोवाइड कर सकती है। सो 1 2 3, सो ये देख सकते हैं आप लोग कितनी मस्त लाइट है, एकदम पावरफुल है पूरी। एंड ये बहुत दूर तक जा रहा है, लगभग 50 मीटर तक जा रहा है ये पूरा लाइट। एंड ये अभी तो फ़िलहाल ये कार की रोशनी की वजह से इतना नहीं समझ रहा है, बट एक बार ये क्लियर हो जाए उसके बाद मैं फिर से चालू करता हूँ। ओके 1 2 3, तो ये देखो कितनी पावरफुल है, आँख में लग रही है, इतना पावर है। तो
एंड गाइस लाइट लगाने में टोटल टाइम जाता है 2 से 3 घंटा, बिकॉज बहुत ही बारीकी वाला काम है। उसकी वायरिंग अगर ठीक से नहीं होगी तो उसका फ्यूज़ उड़ सकता है। तो इसलिए जिसको नॉलेज है, जो मैकेनिक को नॉलेज है, उसी से करवाना। एंड दोनों लाइट लगाने का कोई भी अगर मैकेनिक आप लोगों को 300 से 400 रुपया चार्ज कर देगा, सो वो आप लोगों के मैकेनिक के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं आप लोगों को एक जजमेंट दे दिया तो आप लोग उस हिसाब से वहाँ पे आप लोग पैसा दे सकते हैं। सो लाइट बहुत ही अच्छी है, 24 LED है, 12 एक में, 12 दूसरे में। ओके सो गाइज यही था हमारे न्यू स्पॉटलाइट जो बाइक के लिए। उसकी विजिबिलिटी तो आप लोग देख सकते हैं कितना पावरफुल लाइट है, कितना दूर तक का विजिबल हो सकता है। सो ये लाइट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा। अगर आप लोगों की नॉर्मल बाइक है या जो भी बाइक है, अगर आप लोग एक बिगिनर्स है तो आप लोगों को ये लाइट लगाना है तो बहुत अच्छा रहेगा। बिकॉज अगर आप लोग सोच रहे हैं कि आप लोगों को लॉन्ग राइड पे जाना है और कुछ 300-400 वाली लाइट लगाओगे तो उसका कोई भरोसा नहीं होता। बिकॉज ज़्यादा बारिश होने पर वो सब लाइट जो है फ्यूज़ उड़ जाता है उसका। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप लोग चेकआउट कर लेना। और जैसा कि आप लोगों ने देखे लगाने का प्रोसेस, उसमें एक स्विच लगाए अलग से, और उसमें बहुत लोग क्या करते हैं लेग गार्ड में ना होल करके लगाते। तो ऐसा कभी मत करना, लेग गार्ड उससे कमज़ोर हो जाएगा। सो जैसा कि सलीम अंकल ने लगाया, आप लोग फिर से रिवाइंड करके देख लेना। वो डायरेक्ट उनने नट बोल्ट से क्लिप लगा के उनने दिमाग से अपने उसे बिगर होल किए, उन्होंने उसे फिट किए। सो ये प्रोसेस मैं आप लोगों को इसलिए खास कर बताया बिकॉज बहुत लोग डायरेक्ट खड्डा कर देते, नीचे से नट बॉल लगा देते। तो ऐसा मत करना। जो नट बॉल लाइट के साथ आता है वो आप लोग हटा देना, जो लंबे लंबे आते हैं सेम साइज़ के वो यूज़ करना, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया, वो देख लेना जाके एक और बार फिर से। सो गाइस यही था हमारे आज की वीडियो में। होप आप लोगों को लाइट अच्छी लगी होगी। 1400 रुपीज़ की मुंबई में है। सो या अमेज़ॉन पे भी अवेलेबल है। सो गाइस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब के बाजू में नोटिफिकेशन बेल रिंग दबाना, तो जिससे आपको मेरे आने वाले फ्यूचर वीडियोस की अपडेट मिलती जाएगी। सो गाइस गुड बाय एंड टेक केयर।